अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में पोस्ट लेकर आई हूँ जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की विलादत का विलादत बासादत का एक मुख्तसर क़िस्सा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम

की लाडली बेटी जनाब फ़ातिमा जहरा सलामल अलह के यहाँ गुलिस्तान नबूत में एक ताजा कली ने आँख खोली तो कुछ देर के बाद जनाब इमाम सलाम जो आपसे दो बरस बड़े थे अपने वालद ग्रामी सलाम की उंगली थामे हुए हजरे मदर में आए मुस्कुराते हुए और नन्ही बहन के चेहरे को देखकर मुस्कुराए और मुस्कुराए और फिर जनाब अमीर सलाम का चेहरा देखा आपने अपना चेहरा ऊपर उठा के जनाब अमीर सलाम ने अपने आंसू छुपाते हुए बीबी सैदा को मुबारकबाद दी बेटी की और फिर फरमाया कि जनाब रसूल खुदा अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आएँ तो बच्ची का नाम वही तजवीज़ करेंगे इस वक्त ताजदार दोआलम मुरसलीन मदीने के बाहर गए हुए थे जब तीन दिन के बाद आप वापस आए तो हसब आदत दुख्तर ग्रामी जनाब सैदा सलाम के हजरे पर तशरीफ़ लाए और अपनी बेटी की आगोश मुबारक में नन्नी शहज़ादी को देखा जिसके चेहरे पर जनाब ख़दीजा अलैहा की शबी आया थी वहीं जनाब सलाम का दबदबा हवेदा था जनाब रसूल खुदा सल वसम ने बेटी की गोद से नवासी को अपनी आगोश में लिया और हसब आदत अपनी ज़बान मुबारक बच्ची के मुँह में दे दी बच्ची ने लसान वही से जब पूरी तरह से अपने आप को सैराब कर लिया तो ज़बान छोड़ दी बीबी सैदा ने अपने वालद ग्रामी से कहा कि बाबा जान हम सब इंतज़ार में थे कि आप तशरीफ़ ले आए तो बच्ची का नाम तजवीज़ करें जनाब रसूल खुदा सल्ह वसम ने फ़रमाया देखो बेटी मैं इस मामले में ख़ुदा के हुक्म का मोहताज हूँ अल्लाह ताला के यहाँ से जो नाम तजवीज़ होगा वो रखा जाएगा इतनी देर में आपके चेहरे पर वही आसार हविदा हुए और आपने चंद तो के बाद फरमाया कि ज़िब्राइल अमी बच्ची का नाम जैनब लेकर आए हैं ये वहाँ परवरदिगार के यहाँ लोहे महफूज में भी कंदा है जैनब के माने हैं बाप की मददगार जैनब दो लफ्ज़ों से मिलके बना है ज़ैन जीनत का, के मत, का मत, इसका माने है जीनत जैन के माने जीनत और अब माने वालिद का तो ये ज़ैनब नाम रखा गया रखा जनाब रसूल खुदा सल्ला वसलम ने और इस नाम को घर में तमाम अफराद ने पसंद किया और जनाब अमीराम को रसूल खुदा सल्ह वसम ने अपने पास बुलाया और फिर बारी बारी दोनों के सर पे हाथ रख के बीबी सैदा के सर पे हाथ रखा अपना दस्त शफ़्क़्त और मौलाई कायनत के सर पर रखा दोनों को दुआएँ दीं और फिर ये नाम घर में मुश्तमिल हो गया ये बच्ची जैसे जैसे बड़ी होने लगी गुलिस्तान नबूत के आंगन में वैसे वैसे इसके जौहर खुलते गए और बहुत नन्ही सी उम्र से अपनी वालदा ग्रामी को देखा के घर में दरसो तदरीस की महफ़लें होती थीं जिसमें क़ुरान हदीस का दरस होता था और बीबी सैदा उसमें में तदरीस के फ़रज़ अंजाम देती थी बीबी जैनब सलाम्ल ने अपनी आँखों से मुशाह किया कि यह घर कोई दुनिया का आम घर नहीं था इस घर में जबराइल अमी वही लेकर उतरते थे ये घर बैतुलशरफ कहलाता था इस घर के मकीन अहल बैत कहलाते थे चनानचे बीबी जैनब सलाम्ह ने भी नन्ही सी उम्र से अपने आप को इसी माहौल के लिए तैयार करना शुरू कर दिया और आप भी अपनी वालदा ग्रामी के साथ छोटी सी उम्र में इस इन महफ़िलों में शरीक होने लगी आपने देखा कि इस घर में दुनिया का कोई मअलम कोई हादी दर्श देने नहीं आता था ये परवरदिगार आलम के अता करदा से आरास्ता हस्तियाँ थीं चुनाच मौलाए कायनात और बीबी सैदा केवान जेर साया परवान चढ़ते हुए अभी बचपन का ही दौर गुज़र रहा था के वाल ग्रामी की शफक़त से आपको महरूम हो जाना पड़ा बीबी सैदा सलाम उल्ल के इंतकाल के बाद जनाब ज़ ज़ैनब सलाम्ल बराह रास्त मौल कायनत के जेर सा परवरिश पाने लगी यही वजह थी कि जनाब जैनब में शुजात दिलेरी और इस्तकामत और वो दीगर खवास खसूसियात खवास व खसूसियात जो मौल कायन की ज़ात का हिस्सा थे वो जनाब जैनब में मुंतकिल हुए और फिर वो वक्त आया जो हर लड़की की ज़िंदगी में आता है कि आपके रिश्ते आने लगे उनमें एक रिश्ता जनाब अब्दुल्ला का भी था जनाब अब्दुल्ला आपके भतीजे भी थे और आपके ख़ानदानी रिश्ता तो था ही था साथ में जनाब अब्दुल्ला काफ़ी करीब रहे थे जनाब अली अमीर सलाम से चुनाचे क़ुरफ़ाल जनाब अब्दुल्ला के नाम निकला जनाब अब्दुल्ला इतने ख़ूबसूरत थे इतने ख़ूबसूरत थे कि जब ये शादी हुई तो इसको चाँद और सूरज की जोड़ी कहा गया बनु हाशिम में ये शादी चाँद और सूरज की जोड़ी की शादी कही गई जब ये ब्याह के जनाब अब्दुल्ला के आंगन में आई जनाब बीबी जैनब सलाम्ल तो यहाँ भी परवरदिगार आलम ने इन इनके आंगन को भी फूलों और गुंजों से सजाया और मेहर मोहब्बत का यह आंगन बड़ी ख़ुश स्लोबी से चलता रहा और यहाँ तक कि वो वक्त आया जबकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सफारी करबला तैयार था उस वक्त बीबी जैनब सलाम्ल ने अपने शौहर जनाब अब्दुल्ला को याद दिलाया कि उनसे निकाह के वक्त बीबी जैनब सलाम्ल ने एक शर्त रखी थी कि वो अपने भाई से कभी जुदा नहीं होंगी जनाब अब्दुल्ला जनाब अब्दुल्ला उन दिनों बीमार थे अपनी अलालत के बायस वो तो नहीं जा सके सफ़र करबला पर लेकिन उन्होंने अपने दोनों बच्चों को बीबी जैनब सल के साथ भेजा और फिर ज़माने ने देखा कि ये बीबी जो बिनते पैंबर कहलाती थी दीन के लिए मौला तरह से इस्तकामत के साथ खड़ी हो गई और तारीख़ में अपना नाम ऐसे रोशन किया इस इसकामत ने उनकी उनका नाम ऐसे रोशन किया कि रहती दुनिया तक न पहले कोई मिसाल होगी न आने वाले वक्त में कोई मिसाल होगी जिसमें तीन दिन की भूख और प्यास के बाद जब आपको ले जाया गया शहरों शहरों फिराया गया बेमखनऊ रदा लेकिन आपने दीन के खातिर रिदा की कुर्बानी दी बच्चों के दी। की कुर्बानी दी कुंबे की कुर्बानी दी और तारीख़ में अपना नाम रोशन कर गई व आखिर उदवाना अलहमदिल्ला रबालमीन मैंने शुरू किया था विलादत से और शहादत तक आ गई आलम से हमारी दुआ है कि बीबी जैनब ने अपनी रिदा के सदक़े में जो दीन कायम किया दीन मोबीन की हिफाजत की कायम तो कर गए थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिफाजत जो की वहल बैत के घराने ने की अपनी कुर्बानियों से परदिगार आलम से हमारी दुआ है मेरी दुआ है कि परवरदिगार हमेशा हमेशा इस दीन की हिफाजत फरमाए क्योंकि इस दीन ने हमेशा जुल्म और जबर के आगे अपने आप को सीना सिपर रखा इसकी हिफाजत करने वालों ने यह जिस घराने पे उतरा था दीन वो घराना आज भी तसलसल के साथ ज़माने के मो सितम का शिकार है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, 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 कराची के साहल के किनारों से लेकर लद्दाख के ऊंचे बुलंद तरीन पहाड़ों के दरमियान जहां बैठने के लिए मैदान भी नहीं हैं पहाड़ों के दरमियान मातम होता है पहाड़ों के दरमियान भी जैनब का नाम लिया जाता है कराची के साहिल से लेकर लद्दाख के पहाड़ों तक जहाँ हुसैन है वहाँ जैनब है आखिर अल्हद रब ला रबालमीन वसला तो वसलाम खैरमसलिन वाले तयबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए परवरदिगार आप सबका नासिर हो खुदा हाफ